तो गाइज स्वागत कर समस्त नुआ ब्लॉग रे आपण तो मॉर्निंग वर्क आस बट ना मॉर्निंग वर्क आसने आम काली रातिर मामू फेरुले ऑफिस रु काम सारिकी गाड़ीटा खराब हो गला सो सी अच्छी पंचजन्य होटेल आम बाबा मुझे जा बाबा अच्छा आमर से सेविंग करेंगे मत पठेदेले जा राउंड मारू मु चलती आम जा स्कूटी नहीं आस स्कूटर तेल पकईनि तेल पकई सारा बाबा सेविंग हो सारा आम जा से आज बसटा ठिया से स्कूटी ठिया कॉलेज जाइए एवं तो सन्ध्या है कॉलेज जाकि आसिक गाड़ी सब मानने दिन सारा से पड़े गाड़ी आमती आज चंदन पूर्णिमा तो आज घर आईस हेटा मैटर नुहे बाकी गाड़ीटा से अच्छी बाबा आनले कि नहीं मुझे जानी नहीं तापर सन्ध्या आउ कौन कर किसी काम ना तो कि काम कर सारिक आसिक चेनटा मोबाइल में चार्ज भी नहीं तो कौन करिए कौन नहीं एसी चले देवे एसी चलेगी आगे जाओ जो चलेगा आगे जाओ एसी चलेगी तब शुवा आराम से कुछ काम होगा नहीं खाଇବା धरिक शुवा तो कि भल लगुनि जाओ तो चलो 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 एमती काली वर्षा होता ठीक देख आज वर्षा होना काली वर्षा होता आज वर्षा होना बागेवा बागे कि शुवा उठेदवा तो गाई सजेदेली तापर खाइबा खाइक आसिक धीरे शुवा तो कम कि ना कल देखो मोबाइल भी चार्ज नहीं मोबाइल चार्ज में बस तो जो ब्लॉग निहाती भल लगे लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे अब टाटा सी 225 जल्दी जल्दी आउ 25टा कर 250 हो तब पुणी 200 300 थैंक यू बाय।